नमस्कार दोस्तों, वीनू किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे आंवले की कैंडी। आंवला हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी होती है। ये हमारे शरीर में रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ाता है और स्किन के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। आजकल जो वायरल चल रहे हैं उनमें भी बहुत अच्छा होता है ये। तो चलिए दोस्तों, आंवला कैंडी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आंवला कैंडी बनाने के लिए मैंने 1 केजी आंवला लिया है और 1 केजी चीनी ली है। तो सबसे पहले हम आंवले को बॉईल करेंगे। तो आंवला बॉईल करने के लिए मैंने पानी पहले से ही गैस पर चढ़ा रखा है। तो सबसे पहले हम आंवले को बॉईल करेंगे। इसको मैंने अच्छी तरह धो के रख लिया था, यानी एकदम अच्छी तरह से धो लेंगे, क्योंकि आंवले का पानी जो बॉईल करेंगे वो भी हम यूज में ले लेंगे, उसको फेंकेंगे नहीं। तो ये मैंने पानी चढ़ा रखा है कढ़ाई में। एक कढ़ाई में मैंने पहले से ही पानी चढ़ा रखा है और पानी में बॉईल आ गया है। बॉईल आना बहुत ही ज़रूरी है, पहले नहीं डालेंगे हम आंवला, इसमें बॉईल आने देंगे। और जैसे ही पानी में बॉईल आ जाएगा हम आंवले इसमें डाल देंगे। देखिए, मैंने सारे आंवले पानी में डाल दिए और पानी इतना डालना है कि आंवले हमारे पानी में डूब जाएं। और इसके बाद हम इसको दोबारा से कवर कर देंगे, यानी ढक्कन लगा देंगे और इसको 4-5 मिनट तक बॉईल होने देंगे फुल गैस पे। ये देखिए 4-5 मिनट हो गए हैं और आंवलों का कलर चेंज हो गया है। कलर चेंज होते ही पता चल जाता है कि आंवले बॉईल हो गए। आप देख सकते हो वो अच्छी तरह से बॉईल हो गए हैं। ये बस इतना ही बॉईल करना है और गैस को हम बंद कर देंगे और आंवलों को पानी से अलग कर लेंगे और फिर ठंडा होने के बाद इनकी कलियां निकालेंगे। तो वो मैं आपको निकाल के दिखाऊंगी। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनती है आंवले की कैंडी और बनाने में भी बिल्कुल आसान है। घर में बहुत ही मार्केट जैसी बन के तैयार हो जाती है ये देखिए, मैंने आंवलों को निकाल लिया था अलग और पानी अलग कर लिया था। इस पानी को भी हम फेंकेंगे नहीं, ये पानी बहुत ही यूजफुल है। इससे हम बाल धो सकते हैं, नहाते टाइम इसको यूज में ले सकते हैं, आंखें भी धो सकते हैं और इसको पी भी सकते हैं। हम ठंडा करके थोड़ा थोड़ा पी भी सकते हैं, बहुत ही अच्छा रहता है, हमारी सेहत के लिए बहुत लाभदायक होता है ये। तो इसको फेंकना नहीं बिल्कुल भी, इसको हम रख सकते हैं जैसे स्टोर करके, 4-5 दिन तक खराब नहीं होता। और अब हम आंवले की गुट्टी अलग कर देंगे और उसकी कलियां अलग निकालेंगे। बिल्कुल ही आसानी से निकल जाती है। इस तरह से हम आंवले को थोड़ा सा दबाव लगाएंगे तो ये निकल जाती है कलियां। और अगर कोई दिक्कत हो, निकालने में प्रॉब्लम हो, तो आप नाइफ का भी यूज कर सकते हो इसमें। तो इस तरह से हम कलियां निकाल लेंगे। कई आंवलों में जाली ज़्यादा होती है तो उसकी कली निकालने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है, तो उसको हम चाकू से निकाल लेंगे। देखो ये बड़ी आसानी से निकल रही है। और आंवला इतना ही बॉयल होना चाहिए, इससे ज़्यादा बॉयल नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये कलियाँ नहीं निकलेंगी, फिर वो थोड़ा सा ज़्यादा टूट जाएगा आंवला। अब हम इसको एक बर्तन में डालते जाएंगे। जिस बर्तन में हम इसको डाल के रखेंगे, तो मैं एक भगोनी ले लूँ। इसमें हमें लोहे के बर्तन का बिल्कुल यूज नहीं करना है, नहीं तो हमारे आंवले काले हो जाएंगे, बॉईल करते टाइम भी और इस टाइम भी। तो इस तरह से हम इसकी कली निकालेंगे और पूरे आंवले की ऐसे ही कलियाँ निकाल लूँगी मैं। ये देखिए सारी कली निकाल ली आंवले की और इस तरह से पूरी कलियां हम निकाल लेंगे, गुट्टी अलग कर देंगे और किसी भी बड़े बर्तन में डाल लेंगे जिसमें ये आ जाए आसानी से। और जो चीनी ली थी बराबर बराबर लिया, आंवला 1 केजी और चीनी 1 केजी। जितना आप आंवला ले रहे हो उतनी ही चीनी लेनी है। अब इसके ऊपर हम चीनी डाल देंगे, इस तरह से इसको पूरे को कोट कर देंगे और फैला देंगे। पूरी ये कलियां इसकी ढक देंगे और इसको ढक के हम 3 दिन के लिए रख देंगे। 3 दिन बाद हम देखेंगे तो ये पूरी चाशनी बन जाएगी और कलियों में अच्छी तरह से चीनी आ जाएगी, यानी ये रस की तरह भर जाएंगी वो कलियां और उनका जो खारापन है, थोड़ा सा खट्टापन आता है, वो बाहर निकल जाएगा इस चाशनी में। ये लीजिए फ्रेंड्स, 3 दिन हो गए हमारे आंवले को, कैंडी को हमने चीनी में डाली थी और आप देख सकते हो इसकी पूरी चाशनी बन गई है, यानी चीनी तो आंवले ने ऑब्जर्व कर ली और ये पानी जो खट्टापन खारापन होता है वो इसमें छोड़ दिया। तो इसको हम अलग कर लेंगे और आप देख सकते हो कितने जूसी हो गए हैं आंवले, कितनी अच्छी कैंडी हो गई हमारी। और ये अभी भी ऐसे खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, लेकिन इसको सुखा के खाते हैं तो और भी ज़्यादा अच्छी लगती है ये। तो हम इसको पानी को अलग कर लेंगे, इसकी चाशनी को। तो एक छलनी ले लेंगे और नीचे कोई बर्तन लगा लेंगे ताकि ये चाशनी उसमें चली जाए और इसको हम छान देंगे।
अब इस तरह से इसको फैला देंगे ताकि अच्छे से इसकी चाशनी जो एक्स्ट्रा है वो निकल जाए, और इसको आधे एक घंटे तक ऐसे ही रहने देंगे। उसके बाद हम एक ट्रे लेंगे और इसको अच्छी तरह से फैला के 1 दिन की धूप दिखाएंगे। अगर आप छाया में सुखा रहे हो तो इसको अखबार पे सुखा सकते हो, पंखे की हवा में, या वैसे भी सूख जाएगी, लेकिन उसमें 2-3 दिन लगेंगे। अगर धूप में सुखा रहे हो तो एक ही दिन में ये सूख जाएगी। तो मैं इसको सूखने के बाद आपको दिखाऊंगी। और जो इसमें चाशनी निकली है, कई लोग बोलते हैं इसको हम महीने 2 महीने तक यूज में ले सकते हैं। नहीं दोस्तों, इसको बिल्कुल महीने 2 महीने तक हम यूज में नहीं ले सकते, क्योंकि इस पर फंगस आ जाती है। 2-3 दिन के लिए आप इसको यूज में ले सकते हो, जैसे किसी भी मिठाई में डाल सकते हो, हलवे में डाल सकते हो। हल्का सा आंवले का टेस्ट आएगा, लेकिन बहुत ही टेस्टी बनता है इससे। तो ज़्यादा दिन इसको रखना नहीं है, चाहे फ्रिज में स्टोर करो चाहे बाहर, 2-3 दिन यूज में लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छी कैंडी बनके तैयार हो गई है। मैंने इनको छाया में सुखाया तो 2-3 दिन हो गए। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। कितनी अच्छी मार्केट जैसी कैंडी बनके तैयार हुई है। वो बहुत ही स्वादिष्ट लगती हैं। और अगर धूप में सुखा रहे हो तो एक ही दिन में तैयार हो जाती है, लेकिन मैंने छाया में सुखाया, इनको बस ऐसे ही रख दिया था और कुछ भी नहीं किया। ये देखो कितनी अच्छी कैंडी बनके तैयार हुई है। और इनको और भी आप टेस्टी बनाना चाहते हो, घर का टेस्ट देना चाहते हो इनमें, तो थोड़ा सा काला नमक ले सकते हो पिसा हुआ, वो इनके ऊपर इस तरह से हल्का हल्का छिड़क देना। और उससे भी, जैसे आपको मीठा खाना पसंद है, वो ऊपर इसके बारीक किसी भी चीनी भी थोड़ा इसी तरह से आप डाल सकते हो, तो उससे और भी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। बाकी ऐसे भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं, लेकिन जैसे घर वाली फीलिंग लेना चाहते हो तो इसमें आप थोड़ा सा काला नमक और पिसी हुई चीनी डाल के भी खा सकते हो। और इसको स्टोर कर सकते हो। ये साल भर तक ही खराब नहीं होते, लेकिन मेरे घर में तो ये 2-4 दिन ही चलते हैं, बनते बनते ही खत्म हो जाते हैं। तो दोस्तों जरूर ट्राई करना एक बार। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना, और कोई भी सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर डालना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।